अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन, वेलकम टू एक्सेसिबल टेक गाइड यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने अपनी साउंड स्कीम में पर एप्लीकेशन साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे ऐड करने हैं। सुपर साउंड इफ़ेक्ट्स, जिसे एडिशनल साउंड इफ़ेक्ट्स भी कहते हैं, वो किस तरह ऐड करने हैं। सादे जो हम ऐड करते हैं, मतलब किसी स्पेसिफिक एप्लीकेशन के लिए नहीं, पूरी डिवाइस के लिए होते हैं जो, वो किस तरह ऐड करने हैं उस पर इस पिछले संडे को वीडियो अपलोड की गई थी। 16 मिनट तक की वीडियो थी। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी है, वो वीडियो पहले जाके देख लें, उसके बाद हमारी ये वाली वीडियो देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैं साउंड इफ़ेक्ट्स ऐड नहीं करना सिखाऊंगा, बल्कि मैं ये सिखाऊंगा कि आपने पर एप्लीकेशन साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे ऐड करने हैं। साउंड इफ़ेक्ट्स तो उसी तरीके से ऐड होंगे, लेकिन एक एप्लीकेशन के अंदर कैसे ऐड होंगे सिर्फ वो मैं आपको बताऊंगा। साउंड इफ़ेक्ट्स मैं खुद ऐड करूंगा, ठीक है। तो आपने सबसे पहले वो एप्लीकेशन चूज़ कर लेनी है जिसके अंदर आप चाहते हैं कि साउंड इफ़ेक्ट्स ऐड करें। मैंने साउंड इफ़ेक्ट्स ऐड करने के लिए एक एप्लीकेशन का नेम कॉपी कर रखा है, जिशो प्लस नाम है उसका। अब मैं जाता हूँ अपनी साउंड स्कीम के फोल्डर में। Gallery. Apps but my file manager plus Nova launcher. जिन लोगों ने वो मेरी वीडियो देखी है उन लोगों को लग रहा होगा कि मैंने उन लोगों को महसूस हो रहा होगा कि ये साउंड स्कीम इस वीडियो में चेंज है, क्योंकि मैंने इसलिए चेंज किया क्योंकि पिछली वीडियो में जो मैंने साउंड स्कीम सेलेक्ट की थी उसके अंदर कोई भी इफ़ेक्ट्स एडिड नहीं थे, ठीक है। तो फिर बाद में मैंने क्या किया, इस साउंड स्कीम के अंदर पहले ही इफ़ेक्ट्स हैं, तो फिर साउंड स्कीम चेंज करने का फ़ायदा नहीं है। आप लोगों को तरीका तो बता चुका हूँ ना मैं कि किस तरह से ऐड करने हैं इफ़ेक्ट्स। Main storage 44. Backups 2 item. Toggle 20 item 7. इसके बाद साउंड के फोल्डर में Savage 4 items 4. Tool 60. Timer 6. Sounds 9 items. आपके लिए मैंने अपनी साउंड स्कीम की वॉल्यूम जो है वो फुल खोल रखी है। यूँ तो मैं 50% पे करके यूज़ करता हूँ। CSR with M. Discover original 51 item. Discover original 2.0 54. इसके बाद आपने जाना है इफेक्ट के फोल्डर में। Effect 3 item. 3 इफेक्ट्स इसमें पहले ही ऐड हैं। ये 3 जो हैं आपने नोट किया है कि ये पूरी डिवाइस में काम कर रहे हैं, ठीक है। अब मैंने इफ़ेक्ट के फोल्डर में आ गया। अब आपने एक न्यू फोल्डर बनाना है। न्यू फोल्डर पे आपने नेम लिखना है अपनी एप्लीकेशन का नेम। मान लो जैसे यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक, जिशो प्लस, जिशो लाइट वगैरह वगैरह। मैं न्यू फोल्डर बनाता हूँ। Folder. Text box. Function. Granular. Clipboard history. Clip. G2O plus. Show. Cancel. G2O plus text. Okay. G2O plus लिखने के बाद मैंने ओके कर देना है। English. Sounds. Discover. G2O plus 0 talk. G2O plus navigate. ये देखें G2O plus, G2O पे इसने साउंड दिया मुझे, ये देखें। G2O plus 0. अब इसके अंदर ये फोल्डर बन गया है। अब आपने इसके अंदर इफ़ेक्ट्स ऐड करने हैं। इफ़ेक्ट्स उसी तरह ऐड होंगे जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था, ठीक है। अब मैं दो साउंड्स चूज़ करके यहाँ पे ले जाता हूँ, फिर एक ही बार मैं उनको रीनेम करूँगा। Discover original 2.0 sounds. Discover original 2. Google Talkback by SM Tech Official 34. Clickable underscore element. Click dot charging underscore n dot ogg. Charging underscore start dot og. Toggles. एक ये ले ली Cancel dot og. Battery underscore low dot और og. एक Battery underscore full dot ये ले ली। 2/34. अब मैं इनको कॉपी कर लूँगा। Copy. File man. Open navig. Google navig. और फिर कॉपी करने के बाद साउंड्स के फोल्डर में आके डिस्कवर ओरिजिनल 2.0 वाले फोल्डर में आऊँगा और इफेक्ट में G2O प्लस के फोल्डर में जाके इसको पेस्ट कर दूँगा। Discover original 51.
Discover original 2.054. Cancel. Paste. Battery. Timer 2. Effect 4 item. Paste. Copying. ओ File. Mixer. This. Nav. Battery underscore full. Tog. 1. Charging on top. 2 slash. Copy. इनको दोबारा Charging underscore. बल्कि Battery. Toggle. अब Toggle अगर आपसे selection. गलती से मूव हो कॉपी हो गया ना किसी गलत जगह पे, तो फिर आप उसे कॉपी नहीं मूव करेंगे। मेरे साथ भी यही हुआ है, मैं इसे मूव करवाता हूँ। Copy. मूव Battery G2O plus Z. Paste. और यहाँ पे GSHO प्लस के फोल्डर में, यहाँ जो आपने एप्लीकेशन का फोल्डर बनाया उस फोल्डर में आपने आके वो साउंड्स या साउंड पेस्ट कर देनी है। Moving. File map. Open. Discover effect. ठीक हो गया। अब मैं इन पे साउंड इनको रिनेम करता हूँ। Copy. Rename. Delete. Battery underscore full deleted. बैटरी फुल डिलीट हो गया, लेकिन .mp3 रहा। ठीक है, अब इसके बाद मैं इस अपना यूज़र नेम लिख लेता हूँ, Space. X. जो मेरा CSR 189 मेरा यूज़र नेम है। R. 2. Q. Open feature 1. 7. 8. C. 8. 9. CSR 189. 2. 3. फिर मैं ओके कर दूंगा। Use voice typing. CSR. File manager. Effect. Nav. Charging underscore start dot o. ये हो गया। अब मैं इसको चेंज करूंगा, इसका नेम जो है वो चेंज करके कर दूंगा नितिन कुमार, इकट्ठा लिखूंगा। अब इससे होगा ये कि जहाँ जहाँ पे भी इसे नितिन कुमार लिखा हुआ मिलेगा वो उससे मतलब साउंड देगा, और इससे मुझे भी पता चलता रहेगा हाँ जी भाई ये नितिन सर की साउंड स्कीम एक्सटेंशन या जो भी है। Delete. Space. N. I. R. T. I. N. K. U. M. A. R. O. File manager. Open. Make. Navigate. अब ये एक का नाम है, CSR 189.ogg8. एक है CSR 189.ogg और एक है नितिन कुमार.ogg। अब मैं GSHO के फोल्डर में जाता हूँ और फिर ये एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ, GSHO सेटिंग में जाता हूँ। अब एहतियातन साउंड स्कीम मैं स्विच करता हूँ, क्योंकि जब मैंने इसमें आया था तो GSHO प्लस जो इसका टाइटल था उस पे इसने मुझे साउंड दिया और उस वजह से साउंड देनी नहीं चाहिए थी, क्योंकि मैंने इस पे साउंड इफेक्ट ऐड नहीं किया। ये जो ये वाला है ना, इस पे भी हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन अभी नहीं, ठहर के। मैं साउंड स्कीम चेंज करता हूँ। चलो डिफॉल्ट लगा ली और अब स्विच कर चुका हूँ, मैं साउंड स्कीम स्विच कर चुका हूँ और अब दिखाते हैं। अब देखते हैं कि GSHO का जो टाइटल है उस पे ये साउंड दे रहा है कि नहीं दे रहा। GSHO प्लस इस पे ये साउंड दे रहा है, शायद ये फोल्डर के साथ भी देता है। खैर आगे चलते हैं। मैं जाता हूँ फीडबैक सेटिंग्स में और डाउनलोड इस पे क्लिक करता हूँ। कुछ देर बाद ये साउंड स्कीम जब सारी लोड होंगी तो उसके बाद मैं आपको माइन पे क्लिक करने के बाद दिखाऊंगा कि CSR 189 पे साउंड दे रहा है। साउंड स्कीम्स लोड हो चुकी हैं। मैं अब माइन पे क्लिक करता हूँ। ये देखें डिस्कवर ओरिजिनल, इसकी क्योंकि इसने CSR 189 लिखा हुआ है इसलिए इसने साउंड दिया। ये देखें Discover original underscore CS. Mine. Discover original underscore CSR 189.sp. Mine. Discover original. Discover original. Enter keyword text box. अब देखते हैं नितिन कुमार जी की। मैं लिखता हूँ नितिन, सिर्फ नितिन। I. Z. T. U. I. D.
N. Meme pin sound by Nitin Kumar underscore Abdulway 0.spk. नितिन कुमार ये लिखा हुआ था, इसने साउंड इसलिए नहीं दिया क्योंकि नितिन कुमार अलग अलग वर्ड्स में लिखा हुआ था। अगर इकट्ठा लिखा होता तो फिर ये साउंड देता। Meme pin sound. ये Meme pin sound. Musical plus 1.1x. Asterisk musical plus 1.1x sound theme by Shoaib Ansari underscore Nitin Kumar 2024.spk. नितिन कुमार 2020 ये देखें। Meme pin sound. Meme pin sound by Nitin Kumar underscore Nitin Kumar 51.spk. नितिन कुमार 51.spk लिखा है, इसने 51.spk को छोड़ दिया और उस पर साउंड नहीं दी। Musical plus 1.1x sound theme by Shoaib Ansari underscore Nitin Kumar 2024.spk. इस पे इसने साउंड इसलिए नहीं दी क्योंकि यहाँ पे स्पेलिंग्स जो लिखे हुए हैं वो साउंड इफेक्ट से मैच नहीं करते। अगर उससे मैच करते तो फिर ये साउंड देता। अब बात करते हैं फीडबैक सेटिंग्स में मौजूद तीसरे या चौथे नंबर पे आने वाले एक ऑप्शन पे। Musical plus 1. Download more applications where additional sound effects are not used. Additional sound effects will be temporarily disabled in the selected applications. हाँ जी, कहता है कि इसका मतलब ये है कि आप इस पे क्लिक करने के बाद जो मान लो आपने 10 एप्लीकेशंस के लिए साउंड 10 एप्लीकेशंस के फोल्डर बनाए और 10 एप्लीकेशंस पे मुख्तलिफ साउंड इफ़ेक्ट्स डाल रखे हैं, मतलब 10 एप्लीकेशंस के पर एप्लीकेशन साउंड इफ़ेक्ट्स ऐड कर रखे हैं आपने। अब उनमें से आप 5 को चाहते हो कि 5 के साउंड इफ़ेक्ट्स तो रहें लेकिन वो काम ना करें, तो आप ये भी कर सकते हैं। आपने इसमें जाना है और उस एप्लीकेशन को चूज़ करना है और उसका जो चेक बॉक्स है उसे अनचेक करना है या चेक करना है। आइए देखते हैं। मेरे पास सिर्फ एक ही है जिशो प्लस, पर मैं मज़ीद बनाना नहीं चाहता क्योंकि इससे वीडियो मज़ीद लंबी हो जाएगी, तो मैं जिशो प्लस को ही कर लेता हूँ। हाँ, अनचेक है, आपने चेक लगाना है। मैं जिशो प्लस को ढूंढता हूँ, उसमें एंटर कीवर्ड वाला ऑप्शन नहीं है, अदरवाइज मैं ढूंढ लेना था। G2O Plus. 5. Main menu. G2O main. Feedback settings. Sound Android access. Google Play Store. Network status. Market. जिशो प्लस अनचेक है, मैं इस पे लगा देता हूँ चेक और नीचे आपको ओके का बटन मिलेगा, मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। अब ये जो एप्लीकेशंस वाला जो एप्लीकेशंस वेयर एडिशनल साउंड इफेक्ट्स आर नॉट यूज्ड, एडिशनल साउंड इफेक्ट्स विल बी टेम्परेरीली डिसेबल्ड इन द सेलेक्ट एप्लीकेशन, उस पर पहले जिशो वाला जो साउंड इफेक्ट है वो नहीं आ रहा था, लेकिन अब आ रहा है क्योंकि इसमें जिशो प्लस एप्लीकेशन में सेलेक्ट किया और वो दिखा भी रहा है कि जिशो प्लस सेलेक्टेड है। ठीक है, अब बैक करते हैं और मैं दोबारा आता हूँ वहाँ पे और देखते हैं कि CSR 189 पे देता है साउंड इफेक्ट या नहीं देता, क्योंकि अगर CSR 189 पे नहीं देगा तो फिर समझो कहीं पे भी नहीं देगा। ये लोड हो रही है, ये दे रहा है। ठीक है, अगर आगे बस ऐसा कोई मसला आ रहा है तो फिर आप साउंड स्कीम स्विच करें। मैं स्विच करता हूँ। मैंने स्विच कर ली है, अब देखते हैं कि साउंड इफेक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब फिर ये लिस्ट लोड हो रही है। अब CSR 189 पे साउंड इफेक्ट नहीं आया, हालांकि इसने जिशो प्लस जो लिखा हुआ था एप्लीकेशंस वेयर एडिशनल साउंड इफेक्ट्स आर नॉट यूज्ड वाला जो टेक्स्ट था उसमें जिशो प्लस आ रहा था, लेकिन
वहाँ पे पहले इफ़ेक्ट दे रहा था लेकिन अब नहीं दिया क्योंकि मैंने उसको सेलेक्टेड एप्लीकेशंस में से जाके G-Show Plus को बंद कर दिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि G-Show Plus का जो फोल्डर है वो उसके अंदर मौजूद है मेरे इफ़ेक्ट वाले फोल्डर में और साउंड्स भी अवेलेबल हैं। Toggles CS G-Show Plus effect G-Show Plus 2 item 7/17/2024 G-Show.o Washington toggle selection। तो इस तरह से आप पर एप्लीकेशन साउंड इफेक्ट्स ऐड कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं। और No notification from WhatsApp business business 15 messages from full chats। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में आके भी आप हमसे इस बारे में या CSR से रिलेटेड कोई भी आपका क्वेश्चन हो तो आप हमारे CSR ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और व्हाट्सएप नंबर्स भी डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, इन दोनों में से आप जिस पे भी रब्ता करेंगे आपको जल्द रिस्पांस दिया जाएगा।